ये देखो यहाँ 4 लाख है, इस 4 लाख को ये तरवाल से जो एक साथ काट पाएगा उसको नगद 5,000 रुपए। अरे भाई 5,000, अरे भाई सुनो सुनो, लेकिन ये लाव काटने के लिए 500 रुपए जमा करने पड़ेगा। अरे भाई 5 रुपया, अगर काट पाओगे 4 लाख तो 5,000 रुपए नगद। अरे भाई 500 लो, 500 रुपए दे दिए। चलो ए भाई रुको भाई, सोच समझ के मारना, इधर है बुझा के ना, 8 हो जाएगा, इधर मारेगा बीच में हो जाएगा। चलो अरे भाई तुम कहाँ से आ गए हो यार ये? अरे भाई 5,000 का सवाल है, 5,000 का सवाल है तो क्या दिन भर काटोगे क्या? नहीं हो जाएगा हो जाएगा। हाँ। 1 2 भाई रुको, क्या हुआ? इधर एक बार देखना, नहीं एकदम फ्रेश है। ए भाई ये कौन है भाई साहब? ये काटेगा, इसका डाउट लग रहा है। ये लो 500 रुपए काटेगा। अरे भाई एकदम आप हो जाएगा, अरे कर दो, एक काम करो, चलो चलो, परेशान कर रहे हैं यार। लाव किधर जगह पड़ेगा? ये काटेगा, आप लोग परेशान कर रहे हो। अरे भाई हो जाएगा, देखो ना। 1 2 3। अरे भाई हट गया, चारों का